ये लोमड़ जानबूझकर अपने आप को जंजीर में फंसा रहा था, लेकिन फंस ही नहीं पाता है। क्या कर सकता हूँ यार? साला किसी तरह अपना पूंछ का 1 इंच जंजीर में फंसा दिया और एक्टिंग करने लगता है। तभी शिकारी अपने घर से बाहर आता है और लोमड़ को समझाता है कि ये जंजीर सिर्फ सिल्वर लोमड़ के लिए है। तुम्हें शर्म है कुछ? फिर इसको तभी इसको सिल्वर पेंट मिल जाता है। ये क्या है? तो साला ये अपने ऊपर लगा डालता है और जंजीर में कैद हो जाता है, क्योंकि ये जेल में जाकर फ्री फोकट का खाना खाने चाहता था। इसीलिए ये सिल्वर लोमड़ बन के जेल आ जाता है। जय दोस्तों। अरे तू जा रही। लेकिन बाकी असली सिल्वर लोमड़ लोग इसको बोलता है कि यहाँ से भाग जा वरना मारा जाएगा। अरे कहना क्या चाहते हो? गुड बाय। पर ये साला फ्री फोकट का खाना खाने के चलते सब कुछ इग्नोर कर देता है, पर फिर बकता है कि तब यहाँ से बाहर कर दो। अब देख तू। तभी ये लोमड़ अपने दांत से एक चाबी बना देता है। घड़ी में 9 बजते ही सारे के सारे सिल्वर लोमड़ जेल से फरार हो जाता है और फिर नकली सिल्वर लोमड़ को जेल से भगा देता है। लेकिन ये साला जेल का फोकट का खाना खाने के चलते उल्टे पांव वापस चला आता है और जेल में बंद हो जाता है। पर तभी इसको पता चल जाता है कि ये लोग मेरा खाल उधड़ने वाला है और इधर कुल्हाड़ी में धार भी बढ़ाने लगता है। खत्म। इसको होश आता है कि यहाँ फ्री फोकट का कोई खाना नहीं मिलने वाला है। तभी इसके किस्मत ने साथ दिया और ताले का चाबी दिख जाता है। पर ये फटाक से चाबी उठाकर जेल से फरार हो जाता है। तो उसके पीछे खतरनाक कुत्ते छोड़ दिया। वो लोग मुझे मार डालेंगे, वो लोग मुझे छोड़ेंगे नहीं। तो लोमड़ भागकर पानी में कूद देता है, जिससे इसका सिल्वर कलर निकल जाता है। यार मैं इतना सुंदर क्यों हूँ? रुक तेरे को बता। फिर बोलता है, रुक जा। अबे देख मैं सिल्वर लोमड़ नहीं हूँ। तू मुझे गलत मत बोल। उठा के पटकूंगा। लेकिन कुत्ते लोग इसको पकड़ के ये खरगोश की गर्लफ्रेंड ने कछुए से हाथ मिला लिया था।